ही लोग किसी कंपनी को नीचे कर देते हैं। यानी पब्लिक ही, जनता ही किसी भी कंपनी के प्रोडक्ट को, उसके ब्रांड को, उसके प्राइस को या उसके किसी भी चीज को, उसके नाम को, उसके गुडविल को, उसके प्रसिद्धि को कोई अर्श पर पहुंचा देता है और कुछ लोग उसको फर्श पर पहुंचा देते हैं। इसका एक कारण है, वो है गुडविल। गुडविल के बिना कोई भी कंपनी का जीवन अधूरा होता है। यानी गुडविल अगर उसका जितना अच्छा होगा उतना उसको प्रॉफिट कमाने में उसको मदद करेगा, और जितना बेकार गुडविल होगा उसका, यानी नाम खराब हो जाएगा, तो कंपनी को रातों रात फर्श पर उतार के रख देगा। वो है एक चीज, वो है गुडविल। गुडविल में मुख्य रूप से 3 मेथड हमको पढ़ने हैं। गुडविल का सबसे पहला मेथड है हमारा एवरेज प्रॉफिट मेथड। दूसरा है हमारा सुपर प्रॉफिट मेथड। तीसरा है हमारा कैपिटलाइजेशन मेथड। अब हम बारी बारी से देखते हैं। एवरेज प्रॉफिट को 2 भागों में बांटा गया, एक सिंपल एवरेज प्रॉफिट और दूसरा वेटेड एवरेज प्रॉफिट। उसमें हम कैसे निकालते हैं, जैसे अगर एवरेज प्रॉफिट मेथड से अगर गुडविल निकालने की बात आए तो बहुत आसान तरीका है। उसमें क्या होगा कि 4-5 साल का प्रॉफिट क्वेश्चन में दिया होगा, 4-5 साल का प्रॉफिट क्वेश्चन में दिया होगा। बस आप उस सारे प्रॉफिट को ऐड कर लेंगे, सारे प्रॉफिट को क्या करेंगे, ऐड कर लेंगे, टोटल प्रॉफिट को प्लस कर लेंगे ऊपर में, और जितने साल का होगा नंबर ऑफ ईयर्स, टोटल नंबर ऑफ ईयर्स, उससे क्या करेंगे, उसको डिवाइड कर देंगे आप, तो आपका फटाफट जो है निकल जाएगा इसमें। जैसे मान लीजिए अगर टोटल जोड़ के 20,000 आया 5 साल का, 5 से डिवाइड कर दीजिए तो 4,000 आपका जो है एवरेज प्रॉफिट निकल के आ जाएगा। इसको बोलेंगे हम एवरेज प्रॉफिट। अब इसमें गुडविल अगर निकालना होगा तो सिंपल तरीका है। एवरेज प्रॉफिट जो निकल के आया ना, इसमें नंबर ऑफ ईयर परचेज से आप इसको मल्टीप्लाई कर दीजिएगा। नंबर ऑफ ईयर परचेज आपके क्वेश्चन में जरूर दिया होगा। लेकिन एक बात और, जरूरी नहीं है कि 5 साल बिजनेस को प्रॉफिट ही हो। बिजनेस को कभी कोई ऐसा साल भी होगा जिस साल बिजनेस को नुकसान हो सकता है। तो याद रखिएगा, टोटल प्रॉफिट में से टोटल लॉस को, जिस साल लॉस होगा, माइनस ब्रैकेट में दिया होगा या माइनस में दिया होगा, उसको टोटल प्रॉफिट में से उसको माइनस कर दीजिएगा, और जितने साल का दिया होगा उससे डिवाइड करके एवरेज